एक लड़की थी दीवानी सी, एक लड़का पर वो मरती थी। वो लड़का हम थे। मेरी जान एकदम मुर्गी के जैसा चलती थी। हमरा साथ फोटो खिंचवाने से डरती थी, काहे कि वो दूसर जात के थी न। एक बार तो हमार पापा और मम्मी में लड़ाई भी हो गया। अपन बेटवा के समझावा ने जो हमरा सिखा ले। तू अपन बेटिया के समझावा, समझला ने। हम चला कहाँ सपना देखली कि हमार बुतरू खिला रहे है, हमार बुतरू के गोदी ले रहे है, लेकिन होलो का डार्लिंग, ये तोरे बाल बुतरू हो। अब कुछ करे ले ली तू एजा, अब हम दूसरा के अमानत ही हो। ए कौन है? मम्मी मामू? अरे साला मामू बोल दिल को। अरे सुन रे, अगर सही टाइम पे ब्याह हो जीतो ने तो तोर पापा रहती हो, समझ नहीं। मर्द में का मर बचवा के मर तो हम गेली हो जान तोरा से दूर होए के बाद।